आज हमारे पास में फीगो एस्पायर आई है और ये काफ़ी भयंकर तरीके से लगी हुई है। अब हम इसे डेंट पेंट करेंगे कंप्लीट और बिल्कुल एक्यूरेट ऐसी बनाएंगे इसे जैसी ये न्यू आई थी। तो फाइनली हमारी गाड़ी ये कंप्लीट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि किसी भी प्रकार का कोई डेंट नहीं है और बिल्कुल एक्यूरेट पेंट के साथ में हमारी गाड़ी ये कंप्लीट हो गई है। फोर्ड फीगो एस्पायर कंप्लीट।